मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। नहीं। डिप्रेशन, मैं डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा। अभी मैं डिप्रेशन में हूँ, माँ कसम। मैं डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, सिर में दर्द रहता हो। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। अबे साले, जो माफ करना, मैं जो ये बड़ी अच्छी बात कही आप।